भारत के 3 सबसे सुंदर झरने कौन से हैं? ये झरने इतने सुंदर हैं कि जहाँ पर पर्यटकों की हर समय भीड़ लगी रहती है। और तो और बॉलीवुड की कई मूवीज भी यहाँ पर शूट की जा चुकी है। चलिए जानते हैं। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर आता है चित्रकूट वाटरफॉल। ये झरना छत्तीसगढ़ राज्य की इंद्रावती नदी पर स्थित है। इसकी खास बात यह है कि ये बारिश के दिनों में लाल रंग का और गर्मियों में दूध जैसा सफेद दिखाई देता है। सबसे सुंदर झरनों में दूसरे नंबर पर आता है दूध सागर वाटरफॉल, जो गोवा और कर्नाटक राज्य की सीमा पर स्थित है। इस झरने पर एक रेलवे ब्रिज भी है, जो इसे और ज्यादा खूबसूरत बनाता है। भारत का सबसे सुंदर झरना जोग वाटरफॉल है, जो कि कर्नाटक की शरावती नदी पर स्थित है। ये झरना 4 छोटे छोटे झरनों से मिलकर बना है और ये भारत का सबसे ऊंचा झरना भी है, जो 830 फीट की ऊंचाई से नीचे गिरता है। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।